इसने रखा होगा, वो बिट्टू से उतार दिया होगा इसने। दिल ले लो, दिल ले लो। बैग के आगे चैन खोलेगा ना, उसके अंदर रेड वाला इसमें। हाँ, रेड वाला निकालियो। रेड वाला नहीं है, रेड वाला नहीं है। और रख दे। पापा ही आपकी शॉप से मार कर ले आया तो कोई दिक्कत नहीं। कहाँ पे हो? वो तुम तो नहीं आते तेरा। मैं तो तारा था तूने दोनों। मैं भी इसका देता हुआ मेरे वाला स्टूडियो हुआ ठीक। ओ चार बार जो चार वाली क्यों? चार वाली नहीं जी, नहीं जी। ये सुन, एक जब मैं लाया था तब देखा तूने थोड़ी देर, ठीक है। फिर जब मैं ट्यूशन जा रहा था तब देखा तूने, ठीक है। और जब हम जा रहे थे ट्यूशन, उससे पहले घर पे तुमने देखा वो। तो चार और अब तू देख रहा है वो, तो चार आया ना। हाँ तो ये क्या कह रहा है, पांच वाली। अरे यार मैं दो लोगों, मैं पाँच के दो। हाँ और दो दस्ते वाले ये जिसका पता जिसका। हाँ वो मैंने दस्ते लिया था। 5 रुपए का आता है, 10 का आता है। मैंने आंटी बोला अगर मैं दे दूँ बाद में जब तू आ दे देगी। नहीं मुझे पता है 10 मैं चाहिए और से लूँगा आज शाम। ये तो से लाए है ना, ये तो उससे लाए। देखो तो दुकान बड़ी पता नहीं दुकान बताओ क्या पापा के शॉप पर जाए ना, उसको मिलती नहीं है। हाँ मैं भी पूछने नहीं गया तो उसको मिलती नहीं। पागल है क्या? जा मुझे थोड़ी पर छुट्टी हुई थी ना ये दे इधर। दे मुंह में क्यों डाल रहे? ले ये बना टुटिया में आराम से दे रहा था। हाँ ये पहले से टुटी हुई थी। हाँ डाल दो इसके ऊपर तो यार ये तो खा लो नहीं आई जा नहीं नहीं डाली तो मैं ऊपर कर दूँ। डाल दे जबान ले अब मैं तो आराम से ही दे रहा था। तुम्हारी बारी ऐसे पीछे करके खड़ा जो उठेगी तो भाई मैं आराम से कर रहा था और ये जब मैं रहता था ना ऐसे जब नहीं रहता था ये मैं आराम से कर लिया
बदलता हुआ गया, ऊपर जाते फिर नीचे आती है, फिर ऊपर जाते नीचे आती है, नाम नाम से। लोगों ही नहीं है, टूट ही जाती है। भाई जब मैंने ली थी ना, है तब ना, जब मैंने ली थी ना तब टूटी नहीं थी ये एक बार भी। और जब मैंने गार्ड बांधनी शुरू करी है ना इसकी, हाँ, तब से टूटनी शुरू करी है। फिर मैं ऐसे जाम बता टूटी। करते तुम्हें मेरे मुझे यहाँ पे तू ही तोड़ेगा और टूट जाना, मेरी तो जलती नहीं है। तो भाई तू दिखाएगा मेरे को, दिखाएगा तो सही। 4 बार, वो भी एक दिन में। हाँ भाई 2 दिन में। अच्छा तूने कल 3 देखी थी और आज 4 भी होगी। 2 दिन में तो मैं तो बाहर रखने के लिए गया ना मैं। हाँ तो ना दे बस आ जाते हैं तुझे 4 दादू का वो ये लाएगा आज ना वो बोल दादी बस देखी 10 रुपये दे मारे भी दादी देगी नहीं, दादी ये लाएगा। अच्छा तू क्या लाया? तो ये तो मेरे पास हो गया है, दिक्कत हेलो ना बने मैं कब खेलने देगा नहीं बताऊंगा मैं। बता दियो बता दे पैसे नहीं दे। वैसे मैं आइसक्रीम ही दूंगा। हाँ मैं अभी चोकोबार खाऊंगी, मेरे फेवरेट। भाई आज मेरे को कितना दी 30 30 दे दो। ये देख, ये 20 देख रहा है ना, ये मेरे हैं और 10 जोड़। ये 20 ना मम्मी के हैं और 20 रुपए ना मम्मी ने ना तेरे गुल्लक में डाल दिए हैं। तेरे डाले मैंने मम्मी ने पूछा, मम्मी मेरे 30 रुपये का मम्मी देती मेरे फोन में बस उठा के रही हो। तेज मारते हैं ना तभी टूट जाती है। दो एक तो मर गया। मैं बार में दांत मार दूँ फिर टूटे हुए नहीं ये मार दूँ स्टार्ट। भाई मेरे को आती है। अच्छा ले ले मेरे मक्का नीचे चल क्यों किसी तो उधर नहीं है। दादी आई थी सबसे पहले। नहीं किसी का घर नहीं है, सब दादी दादू और भाभी का घर है। वो नीचे वाली भाभी। अच्छा भाई हैं तो फिर ये भी दादी दादी नहीं मिलेगा।
दादरी नहीं बनाई, ये किसी की भी पसंद से नहीं आया, ऐसे दादी